क्या आपको खांसी के साथ ब्लड या ब्लड क्लॉट्स आते हैं? ये एक इम्पॉर्टेंट मेडिकल कंडीशन है और इसको हेमोप्टिसिस बोलते हैं। इसके कॉजेज इन्फेक्शन, टीबी, फंगल इन्फेक्शन से लेके कभी कभी कैंसर भी हो सकता है। तो अगर आपको ऐसा होता है तो बिल्कुल डिले मत कीजिए, पल्मोनोलॉजिस्ट से मिलिए, क्योंकि कई बार अचानक से काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग हो सकती है। तो ब्लीडिंग को रोकना और इसके कारण का पता लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। सो हेमोप्टिसिस है, पल्मोनोलॉजिस्ट से मिलिए।